हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे बिल्कुल हमारी तरह। तो दोस्तों आज के ब्लॉग ओ भाई चेक करो यार, क्या ही खतरनाक भाई। ओ भाई यार, ओ भाई। सो गाइस आज के वीडियो का शुरुआत हो रहा है कुछ इस प्रकार के जगह से। और भाई क्या ही खतरनाक तरीके से एनएस निकला है। एनएस 400 था भाई, जिसका अभी तक आवाज जा रहा है भाई। 1 किलोमीटर दूर चल गया तब भी भाई, चेक करो। और भाई आज का ब्लॉग का शुरुआत कर रहा हूँ कुछ इस प्रकार के जगह से। भाई चुप हो जा यार, कहाँ तक भाई ये जाएगा यार आवाज़। फाइनली शांत हुआ भाई। तो गाइस आज के ब्लॉग का शुरुआत कर रहा हूँ रोसड़ा के इस प्लेस से। तागी में पड़ता है कि कहाँ पड़ता है, रोसड़ा आगे है। तो गाइस इस जगह से मैं अपना ब्लॉग का शुरुआत कर रहा हूँ। और भाई अभी निकला हूँ मैं अभी सामान देने के लिए। तो गाइस अभी सामान सवेरे ही निकले थे, बट भाई आते पहुँचाते और भाई अपना ऑर्डर लेते लेते हो चुका है शाम। तो गाइस देख सकते हो बहुत सारा सामान मेरा बच चुका है। यहाँ पे चेक करो, आज भाई धंधा बहुत ही ज़्यादा मंदा चला है। तो गाइस कोई नहीं, ऐसे ही बिजनेस में भाई आगे पीछे होते रहता है। तो गाइस अभी अपना सामान उतना बिका नहीं है। तो गाइस चलता है बिजनेस में, ऐसे कभी ज़्यादा बिक जाता है तो कभी कम बिकता है। तो भाई अभी जा रहा हूँ घर। सो गाइस अपना वर्ल्ड ब्यूटी यहाँ पे खड़ी है। तो गाइस अपना बसंती तो भाई बहुत ही ज़्यादा माइलेज दे रही है, बहुत ही ज़्यादा भाई, क्या ही मस्त लगती है यार। और भाई यहाँ पे अपना सामान तो बच ही चुका है। तो भाई अब चलते हैं घर, आगे की ब्लॉग करेंगे अपने कैमरा सेटअप पे। तो गाइस फटाफट से अपना बैठते हैं और कैमरा सेटअप पे चलते हैं और उसके बाद आपको ब्लॉग करके दिखाते हैं। फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ कैमरा सेटअप पे। और बताओ भाई मौज चल रही है या नहीं चल रही है? मौज चलती रहनी चाहिए गाइस, क्योंकि गाइस टिल नाउ जर्नी इज जस्ट वाओ। कितनी भाई मुसीबत हो जिंदगी में, लेकिन गाइस मौज आना चाहिए। और भाई मैं निकला था आज सामान डिलीवरी करने के लिए, बट भाई क्या ही बताऊं मैं किसका मुंह आज देख के निकला कि भाई मेरा सामान ही नहीं बिका, एक भी सामान नहीं बिका। तो गाइस बिन फालतू का मेरा 200-300 का पेट्रोल जल गया। बट भाई क्या ही कर सकते, बिजनेस है तो भाई उसमें काम तो करना ही पड़ेगा। तो गाइस किसी दिन पैसा होता है, किसी दिन नहीं होता है। तो भाई आज अपना दिन खराब चल रहा है। तो गाइस क्या ही बताऊं, आज मेरा सामान नहीं बिका तो कोई नहीं, ऐसा होता ही रहता है। तो भाई हम जा रहे हैं अभी घर। तो गाइस अभी हो चुके हैं शाम, देख सकते हो कि सूरज भगवान कहाँ आ चुके हैं और क्या व्यू हो रही है भाई, क्या ही बताऊं। मौज इतना आ रहा है शाम में चलाने का। बट भाई मैंने माउंट लगा के अभी आपको ब्लॉगिंग करके नहीं दिखा रहा हूँ भाई, मैं हाथ से पकड़ा हुआ मोबाइल को, उसके बाद आपको ब्लॉगिंग करके दिखा रहा हूँ। दोस्तों अगर आप इस वीडियो से पहले से ही मुझे जानते हो और मुझे फॉलो किए हो, मुझे सब्सक्राइब किए हो, तो गाइज आपको पता ही होगा कि मैं डिलीवरी करने का काम करता हूँ। मैं मसाला सेलिंग करता हूँ, जिसमें मैं रोज नए नए करीब 50 से 60 दुकानदारों से मिलता हूँ। उसमें कई दुकानदार मुझसे जुड़ते हैं और बहुत सारे दुकानदार मुझसे नहीं जुड़ते हैं। तो भाई मेरा काम है कि भाई ट्राई करते रहो, क्योंकि गाइस जिंदगी में बिना ट्राई किए से अच्छा है कुछ ट्राई करते रहो, शायद हो जाए। अगर आप कुछ नहीं करोगे तो जिंदगी में भाई आपका जिंदगी स्थिर रहेगा। अगर आप गरीब हो, अगर आप ट्राई कर रहे हो आगे बढ़ने की, भाई आगे चल के आप उससे गरीब तो नहीं हो सकते हो। तो भाई बनोगे तो अमीर ही बनोगे ना। तो गाइज इसीलिए आप ट्राई करते रहो। भले आपको अभी सक्सेस नहीं मिल रहा है, लेकिन गाइज एक ना एक दिन सक्सेस मिलेगा। तो भाई ट्राई करना मत भूलो। और भाई अगर मैं 30-40 दुकानदार 50 दुकानदार से रोज मिलता हूँ, तो भाई ज्यादा से ज्यादा उसमें से मेरे करीब 5 से 6 दुकानदार जुड़ते हैं मुझसे। 5 से 6 भी नहीं जुड़ते, कभी कभी तो 2 जुड़ते हैं, 1 जुड़ते हैं, ऐसे भी होते हैं। तो भाई लेकिन गाइज मैं ट्राई करते रहता हूँ अपना पेट्रोल जला के, और भाई उतना मुझे वसूल हो जाता है। तो भाई कोशिश करते रहो, क्योंकि गाइज मेहनत का फल कभी ना कभी मिल ही जाता है। तो गाइज कोशिश करना कभी मत छोड़ो। और दोस्तों अगले वीडियो में होने वाला है कुछ ऐसा बवाल, तो क्या ही बताऊँ भाई, क्योंकि गाइज मैं अगले वीडियो में अपने बाइक का टेल, पीछे वाला टेल जो रहता है, तो गाइज वो खोल देने वाला हूँ। और भाई जितना है पीछे का पार्ट वो खोल देने वाला हूँ भाई। और उसके बाद कैसा अपना बाइक लगेगा देखने में, वो तो आप इमेजिन करो भाई, क्या ही खतरनाक लगने वाला है। तो गाइज अगले वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई, सब्सक्राइब कर लो। और भाई अपना छोटा ब्लॉग आ रहा है, कुछ दिन आपको छोटा ब्लॉग आएगा, उसके बाद लॉन्ग वीडियो भी आएगा। तो गाइज बाय।